الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آشروهن بالمعروف وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم المرأة قزل إن أقمتها قصرتها إن استمتعت بها استمتعت بها وفي عوج ایک قرآن شریف کی آیت پڑھی مختصر اور بخاری شریف کی حدیث پاک. روزانہ یہاں پر الحمدللہ فجر بعد عصر بعد عشاء بعد دین کی بات ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کی رحمت سے. جب نکاح ہوتا ہے تو پھر دو تین ضروری باتیں عرض کر لیتا ہوں. اللہ تعالیٰ مجھے اور ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ایک تو یہ ضروری اعلان ہے کہ تصویر کھینچنا حرام ہے, تصویر مووی کی اجازت نہیں ہے. ہر مجلس میں کوئی نہ کوئی نیا ہوتا ہے اس لیے اعلان کرنا پڑتا ہے, دائیں بائیں سامنے اوپر بھی لکھا ہوا ہے, ہر قسم کی تصویر ممنوع ہے. پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں جس نے میری سنت کو زندہ کیا اس نے مجھ سے محبت کی, جس نے مجھ سے محبت کی وہ جنت میں میرے ساتھ رہے گا. اگر حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم صرف اتنا فرماتے کہ جنت میں رہے گا ہمارے لیے تو کافی ہے, لیکن اتنی بڑی خوشخبری کہ جنت میں میرے ساتھ رہے گا, اس سے بڑی کیا خوشخبری ہوگی. جان بھی چلی جائے تو بھی سودا سستا ہے. اور ایک حدیث پاک میں کہ جس مفہوم ہے کہ جس زمانے میں سنت کا مذاق اڑایا جا رہا ہو اس وقت جو سنت پر عمل کرے گا وہ 100 شہیدوں کے برابر ثواب پائے گا انشاءاللہ تعالی. آج جمعے میں یہ بیان تھا کہ ہم نے بیان کرنے کو, داڑھی کو, نماز کو, ٹخنا کھولنے کو صرف یہی دین سمجھا ہوا ہے. دینداری نام ہے شریعت اور سنت کی اتباع, شریعت اور حدیث پاک کی, اللہ تعالیٰ کے قانون قرآن پاک اور احادیث مبارکہ کی اتباع. دین اس چیز کا نام نہیں ہے کہ جو ہمیں پسند آئے وہ دین ہے. بیان کرنے میں مزہ آ رہا ہے, سب دیکھ رہے ہیں, لیکن گھر میں تو ٹی وی اور نیٹ لگا ہوا ہے. حضور صلی اللہ تعالی وسلم فرماتے ہیں بابی تو دیور بابی کے لیے موت ہے, شرعی پردہ نہیں ہے, فلمیں چل رہی ہیں, گانے چل رہے ہیں, لوگ ہمیں دیندار سمجھ رہے ہیں. اللہ ان کے نیک گمان سے بڑھ کر بنا دے. دینداری تو بہت اونچی بات ہے, کسی کو حقیر نہ سمجھنا, غیبت نہ کرنا, کسی کا مذاق نہ اڑانا. عقل سلیم, قلب سلیم, فہم سلیم یہ ہے کہ بڑی طاقت والے کو ناراض نہ کیا جائے. سب سے بڑی طاقت کو اللہ تعالیٰ کی ہے, پھر اس کو ناراض کرنا. سنت کا طریقہ کیا ہے کہ پہلے پہلے رشتہ کی بات ہوئی, استخارہ سنت کے مطابق کیا, انکوائری کر لی, استخارہ کر لیا, اس کے بعد ٹیلی فون کے ذریعے ہی کہ ہم نے رشتہ قبول کیا, آج سے یہ ہماری بیٹی ہے, ختم. چلو بھائی دو آدمی چلے گئے منع نہیں, تین آدمی چلے گئے منع نہیں, شرعی پردے کے ساتھ مرد مرد, عورتیں عورت, عورتیں عورتوں میں یہ بیٹی آج سے ہماری ہوئی. چلو اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے ابتدائی الحمدللہ گناہوں کے بغیر بھی. اس کے بعد دن پکے کرنے, وہ بھی اسی طرح ہے ٹیلی فون پر, کوئی بات نہیں دو چلے گئے مسئلہ کوئی نہیں. اس کے بعد نکاح کی باری آئی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے بچی کی رخصتی کا کھانا, ثابت نہیں ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے, یہ سنت نہیں ہے. یہ طریقہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ یہ نہیں ہے کہ بچی کی رخصتی کے بعد کا کھانا کیا جائے, یا پھر وہ منع ہے تو پہلے کر لیا جائے, ایسی کوئی بات نہیں ہے. وہ جگر کا ٹکڑا پال پوس کے تمہارے حوالے کر رہا ہے, تم اس کو آنکھیں دکھا رہے ہو کہ ہمارے 150 آدمی آئیں گے, تمہیں بچی کا کھانا کرنا پڑے گا. اب بھائی خوشی تو آپ کے یہاں ہے, کہنے ہی بچی کی بھی تو خود خوشی ہے, خوشی ہے. بچی کی رخصتی کے بعد اس کے کپڑے اور بیڈ اور الماری دیکھ کر رو کیوں رہے ہو بھائی؟ اس بات کی خوشی ہے کہ میری بیٹی اپنے گھر گئی, لیکن جگر کا ٹکڑا 22-21-20 سال کے بعد گھر سے چلا گیا کوئی غم نہیں ہے. آپ کے گھر خوشی ہے, آپ ولیمہ کرو, ولیمے میں بھی آپ کو لمبا چوڑا کرنے کی ضرورت نہیں. تو اللہ نے کیپیسٹی دی ہے 200 کا, 200 کا کر لو, اللہ نے 300 کا دیا ہے ولیمہ کر لو. لیکن شرائط کیا ہیں؟ مرد عورت الگ الگ, عورتوں میں کھلانے والی عورتیں, ایک ذرہ اللہ کی نافرمانی نہ ہو, اللہ تعالیٰ کو ناراض نہ کیا جائے. فوٹوگرافی, مووی, موسیقی. پرسوں ایک شہر میں مہندی تھی, پرسوں ایک شہر میں مہندی تھی, وہ وہاں کے مفتی صاحب نے مجھے فون کیا کل
कल सुबह में कि शेख वहां मेहंदी थी और मोमबत्ती जला रही थी, 16 साल की बच्ची, कपड़े पर आ गई आग, जल गई, कल सुबह इंतकाल हो गया। दीनी कामों में ये चीजें कहां हैं? मेहंदी, मायों और सहराबंदी लिखा हुआ है, ये अल्लाह के दुश्मनों की नकल है। बेटी को मेहंदी लगानी है, लगा लो, चलो, किसने मना किया है? लगा लो, लेकिन धूम धड़कता और नाच और सब लोगों की दावत ये नहीं है। बेटी है, घर की खवातीन है, बहनें हैं, दो तीन करीब की सहेलियां आ गई, छुट्टी हो गई, मेहंदी लग गई भाई, लेकिन वो मेहंदी जो नमाज ना पढ़ने दे। फैसला कर लो आप, रंग चौखा आएगा, फजर की नमाज 4 तो ही बज गए, फजर की नमाज में कैसे मेहंदी उतारूं मैं? अब जनाब नमाज ही नहीं हुई। अल्लाह ने खुशियां इसलिए दी है कि हम अल्लाह को नाराज करें। ये मेहंदी, मायों, सहराबंदी, मिक्स गैदरिंग, मूवी, मूसीकी सब निकाल दें। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इन्ना आजमन निकाह बरकतन ऐसरो मऊना, बरकत वाला निकाह वो है जो सादगी के साथ हो। और फोटोग्राफी में सादगी कहां है? हार किस चीज का हार है भाई? ये निकाह का दिन है, आज हमारे दोस्त का निकाह है, तो ये जीत का दिन है या हार का दिन है? जीत है ना, हार में तो खुद हार लगा हुआ है। मस्जिद में पत्तियां गिर रही हैं, फिर फोटोग्राफियां हो रही हैं, और फिर औरतें आ रही हैं अंदर। रुखसती में शोहर से पहले फोटोग्राफर चेहरा देख रहा है, और अब देवर के साथ फोटो खिंचवाओ, बहन के साथ, भाई ये तो सब गुनाह कबीरा है, उससे कैसे? नहीं, हमारे यहां सिस्टम है, ये हमारा सिस्टम नहीं चलेगा, अल्लाह ताला और सुन्नत का सिस्टम चलेगा। शोहर को पता ही नहीं है ना महरम बैठे हुए साथ में, इसके बाद रुखसती वाले कमरे में भी ना महरम घुसे हुए हैं, और निकालते निकालते फजर की अजान हो गई, शोहर साहब जब घुसे तो सो गए। अब क्या, जाहिरात का तो जगह हुआ है, कुछ साबित नहीं। अभी अल्हम्दुलिल्लाह 1.5 महीने के अंदर 7-8 शादियां हुई हैं सुन्नत के मुताबिक। असर के बाद निकाह हुआ, कभी जोहर के बाद निकाह हुआ, मगरिब के बाद गए रुखसती के लिए, रुखसती के लिए गए, अभी जो ताजा अभी शादी हुई है, रुखसती के लिए अब्बा, निकाह हो चुका इसलिए अब्बा, अम्मा, दुल्हा साहब, रुखसती करके ईशा की नमाज घर में पड़ी आकर। जो मेहमान आए थे, चाय, पेटीज, कोल्ड ड्रिंक, सैंडविच, कॉफी, जो भी पेश कर दे, एक चीज के साथ एक चीज पेश कर दो, कोई मना नहीं। बताओ कोई झंझट हुआ, कोई खर्चा आया? निकाह का पैसा हम नहीं लेते अल्हम्दुलिल्लाह, निकाह खान की तो मजबूरियां होती हैं, वो भागना दफ्तर में पैसे जमा कराना, जो उनके होते हैं गवर्नमेंट के ऑफिशियल्स जो सिस्टम होते हैं, ठीक है, ये हम भी पैसा नहीं लेते तो खर्चा कहां हुआ? छुआरे भी फर्ज थोड़ी है, सुन्नत है, ठीक है, छुआरे के लिए 100 या 150 या 500 थोड़ी है, बस अरब की तरह छुआरे तकसीम किए, लोग ज्यादा आ गए, खलास खत्म। अब बताओ अगर इस तरीके से चला जाए तो जो बच्चियां हमारी घरों में बैठी हैं, और जायज तलब करना रिश्वत तलब करना है, और ले लिया हराम लिया, जब कितने नौजवानों ने यह बात सुनी, थोड़ा थोड़ा करके जायज वापस किया। एक बच्ची का रिश्ता 3 दफा वापस हुआ, शोपीस बनाओ, बेटी को तैयार करो, ना मेरा माके फाड़ फाड़ कर देखें, बगैर शरई उजर के, जी हमारे इस्तखारा में नहीं आए, क्यों झूठ बोलते हो, इस्तखारा में नहीं आया, क्या कमी क्या थी ये तो पहले बताओ। नहीं तो हिंदुस्तान में एक बच्ची के 3 रिश्ते वापस हुए, मां में अकल नहीं थी, मां ने कहा तू तो मनहूस है, रात को पता चला बेटी ने खुदकशी कर ली। हदीस पाक है कि जो हराम मौत मरेगा जिस तरीके से, कयामत तक वैसा अजाब आएगा। हजरत शाबर अलख साहब रहमतुल्लाह अलैह, मेरे दादा शेख, फरमाते थे दोस्तों और बुजुर्गों, वाकया सुन लिया? जी हां। बताओ भाई गलती किसकी है? एक ने कहा माशरे की, गलत, मां की गलत, बेटी की गलत, लड़के वालों की गलत। फरमाया गलती मेरी, इतना बड़ा अल्लाह वाला, इतना बड़ा आलिम, गलती मेरी और तुम्हारी है। हमने माशरे के अंदर ये सिस्टम डाले हुए हैं आकर, हमने ये जहेज और इतने लोगों का खाना और बरी और दोनों तरफ नाच मेहंदी के गाना, अल्लाह ताला को नाराज करना, गुनाह कबीरा, बेटियों का नाचना, दोस्तों का घर में घुसना, फोटोग्राफी, यूट्यूब, फेसबुक। अभी एक साहब ने तौबा किया कुछ अरसा पहले, और बताया कि वलीमे में दुल्हन का तस्वीर बड़े स्क्रीनों पर होता है कि हमारी बेटी को देखना, आराम से बैठे बैठे देखो, तकलीफ मत करो, रश मत करो, उसका ब्यूटी पार्लर खराब मत करो, और वहां से डायरेक्ट कनाडा वगैरह में रिश्तेदारों को दिखाया जा रहा है अपनी बेटी को।
और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिश्कात शरीफ में बद्दुआ फरमाई है, लानल्लाहु नाजिर वल मंजूर इलैह, ए अल्लाह लानत फरमा, यानी ये बोध अनिर रहमा, ए अल्लाह लानत फरमा उन मर्दों पर जो दूसरों की बहू बेटियों को देखते हैं, और लानत फरमा उन औरतों को पर जो दूसरों को दिखाती हैं। बेटी को दिखाने वाला माँ बाप है, माँ बाप को भी गुनाह मिलता है। बुखारी शरीफ की हदीस पाक है, जिना लाइन ने नजर, नजरबाजी आंखों का जिना है, लड़ने के लिए तैयार, बहस दीन पर करने के लिए तैयार, लेकिन घर के अंदर आंखों का जिना हो रहा है और खुद आंखों का जिना कर रहे हैं, हज पर जा रहे हैं, एरोस्टिस को देख रहे हैं, आंखों का जिना हो रहा है। क्या काबे का जलवा हमें नजर आएगा जो आंखों का जिना की इब्तिदा करे एहराम की हालत में, और एहराम से तखना छुप रहा है। और बुखारी शरीफ की हदीस पाक है, मा असफल मिनल काबीन मिनल इजार फिन्नर, खड़े होने की हालत में, चलने की हालत में जो ऊपर से लिबास आ रहा है, चाहे वो जुब्बा हो, चाहे एहराम हो, चाहे ट्राउजर हो, चाहे शलवार हो, चाहे पायजामा हो, चाहे लुंगी हो, चलने और खड़े होने की हालत में टखना छुपाना हराम है, उतना ऐसा आग में जलेगा। तो एरोस्टेस से मस्तियां हो रही हैं, वो जनाब उसमें क्या कहते हैं, कुर्सी में स्क्रीन लगा हुआ है, फिल्में भी देख रहे हैं, खाना काबा का तवाफ भी हो रहा है, औरतों से टकरा भी रहे हैं। और क्या है, हम दीनदार हैं नऊज़ बिल्ला, बीवी पर्दा नहीं कर रही, बहन बेटी पर्दा नहीं कर रहे, घर में नेट केबल पर गंदी तस्वीरें, गंदे प्रोग्राम, हराम प्रोग्राम, इश्क के, और घर से भागना किस तरह है, शराब किस तरह पीना है, नंगे कपड़े किस तरह पहनना है, फैशन किस तरह करना है, लड़के लड़की किस तरह बात करें, किस तरह घर से भागें, किस तरह कोर्ट मैरिज करें, लाने वाला एक होता है, तो एक बेटी और बेटा लगाते हैं क्या, घर का बड़ाई तो लगाता है, किस तरह लोग आते हैं, एक पंखा लगा दें, एक बार क्यों भाई ऐसे ही पूछने की, क्यों भाई मस्जिद तो कयामत तक है ना, हमारा सत्या जारिया कयामत तक चलेगा, हमारा गुनाह जारिया कोई नहीं है, बेटी को जहेज में टीवी दे दिया, अपने घर में टीवी ले आए और हम मर गए, पीछे जो देख रहे हैं किसको गुनाह मिलेगा, दुकान पर टीवी रख दी, लड़की को रख दिया, नऊज़ुबिल्लाह लड़की रज़ाक है, होटल पर टीवी रख दिया, हमारी बिक्री ज्यादा होगी, बिक्री अल्लाह के हाथ में, रिस्क बंदे के हाथ में नहीं है, गुनाह कबीरा में नहीं है। तो ये जरूर बता दिया जाता है ताकि हम कोई गलती न करें। बाज लोग निकाह तो करा देते हैं मस्जिद में, फिर खुराफात तो शुरू है। अब नया एक ड्रामा हुआ है, हमारे यहां कुरान खानी होगी, खैरियत क्या हो गया, क्या इब्तिदा है शादी की, कुरान खानी होगी, फैशन शो होगा, ब्यूटी पार्लर होगा, सर नंगा होगा औरतों का, कोई पर्दे की जरूरत नऊज़ बिल्ला नहीं है, किसी को कुरान पाक पढ़ना आता है नहीं पढ़ना आता कोई मसला नहीं है, कुरान खानी होगी, फिर क्या, फिर नाच गाना, फिर फिल्म और ये सब होगी, मर्द औरत सब मस्तियां करेंगे, और कुरान खानी में ही मर्द औरत साथ में, ये नऊज़ बिल्ला, अल्लाह ताला से मजाक। कुरान पाक पढ़ने के लिए है, अमल करने के लिए है, इन चीजों के लिए नहीं है। घर नया होगा तो, और नौकरी मिल गई तो, और जहां नौकरी नहीं मिली नऊज़ बिल्ला जब पढ़ा जाता है, और दुकान और जो है वो इफ्तिताह दुकान का कुरान खानी हो गई, भाई कुरान खानी का सबूत भी तो बताओ, आपने कितना पढ़ा, आपने आप इनको पढ़ाए, चलो भाई छुट्टी दुआ करो भाई, इसके बाद मिठाई और देगे चलेंगी। कुरान पाक क्या, हजरत उमर रजी अल्लाह तआला नो कुरान पाक को चूमते थे, आंख से लगाते थे, फरमाते थे मेरे रब का मंसूर है, मेरे रब का दस्तूर है। कौन सा हमारा अमल है जिसमें हम शरीयत और सुन्नत पर चल रहे हैं? हजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जो जिसकी कौम की नकल करेगा उसके साथ मामला होगा। अब बताओ फिर आगे हमारी अकल क्या काम आ रही है? एक ये अर्ज करता हूं ये बातें ताकि पता चले कि भाई सुन्नत तरीका क्या है, कौन से निकाह में बरकत होगी, ये बता दिया, पूरा मुख्तसर बता दिया, लेकिन जामे जो अमल किया समझो कि कितने खानदान पर जो है वो एहसान किया है। अब दूसरा कहता है, यार इसके पास अल्लाह ने माल की कमी नहीं दी, ऐसा सादगी के साथ हम भी अपनी बेटी का इस तरह करेंगे, इस तरह होते होते माशरे से ये लानतें निकल जाएंगी। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ए अबू बकर, काली रात, काला पत्थर, काली चूंटी पता चलेगा? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पता तो नहीं चलेगा, फरमाया अबू बकर मेरी उम्मत में शिरके खफी रिया इस तरह दाखिल हो जाएगा, जैज को दिखा रहे हैं, मूवियां बन रही हैं, जो घर में आ रहा है जैज देखने के लिए जैज दिखाओ। भाई आपने 21 साल तक तो बेटी को छुपा कर दिया, क्यों बेटी को नजर न लग जाए, अब आप दिखाकर दे रहे हो, या तो पहले बेटी नहीं थी, आप बेटी नहीं है, पहले बेटी नहीं थी ये कह दो, तो नजर से बचाने, अब क्यों नजर से नहीं बचाते हो, अब तो नजर भी लगती है, और हमारे खानदान के जो कमजोर हैं हम लोग, उन बच्चियों की आह भी लगती है, 30-30 बरस उम्र हो गई कुछ भी नहीं है, क्योंकि जायज नहीं है। बच्ची की पैदाइश पे मुंह क्यों बनाते हैं, क्यों उसी वक्त दिमाग में आता है 15 लाख इतना जेवर वगैरह, दूसरी बेटी भी पसीने छूट गए,
तीसरी बेटी भी बीवी को मारना शुरू कर दिया। बीवी के पेट में बोल्ट लगा हुआ है कि बटन दबाए तो बेटा, बटन दबाए तो बेटी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जिसकी पहले बेटी पैदा हो उसको खुशखबरी सुनाओ कोई नसीब वाली है। और फरमाया एक रिवायत में कि तीन बेटियां पाल पोछ कर अल्लाह का खौफ कराकर अगर शादी करा दी गई जन्नत उसके लिए। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो बेटियां हो तो फरमाया उसके लिए भी यही खुशखबरी, एक बेटी हो तो फरमाया जाओ उसके लिए भी यही खुशखबरी। तो जहां बेटी पैदा होती थी हमारे हजरत वाला शेखुल अरब वाल अजम आरिफ बिल्ला हजरत मौलाना शाकिब मोहम्मद अख्तर साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे जन्नत की फैक्ट्री आ गई। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दादा नहीं बने, नाना बने। हमारे जो इस मजलिस में जितने इस वक्त नाना बने हैं, आपके इख्तियार में नहीं था नाना बनना, मुफ्त की सुन्नत मिल गई। तो बेटियों के ऊपर मुंह क्यों सुकेड़ते हैं? पहले वक्त के कुफार की आदत क्यों? इसलिए वो प्लस प्लस करते हैं ना पैसे। हमें क्या जरूरत है इन चक्करों में पढ़ने की? हम नेक बने, अल्लाह ताला खुद मदद फरमाएंगे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मुझे एक आयत पता है, अगर उम्मत उस पर अमल कर ले, लोग उस पर अमल कर ले तो सब काम के लिए काफी हो जाए। एक आयत, वमन यत्तकिल्लाह यजअल लहु मखरजा व यरज़ुकुहु मिन हैथु ला यहतसिब। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं जो तकवा से रहेगा, तकवा किस चीज का नाम है? बयान करने का नाम है जी नहीं, तकवा नाम है कफ्फुन नफ्सी अनिल हवा, गुनाह के ख्याल आते हैं उस पर अमल न करें। हम सब मुफ्ती आजम बने हुए हैं, पता नहीं क्या क्या बने हुए हैं, जबकि अल्लाह फरमा रहे अर रहमान फसल बी खबीरा। रहमान की खबर मालूम करना है, बाखबर उलमाए रब्बानीन से पूछो, वो बताएंगे। ये शादी का बता दिया, बीच में जितनी चीजें हैं ना, आठ आठ दावतें, डांडियां फांडियां, जूता छुपाई, नाक पकड़ाई, ये सब हिंदुओं के तरीके हैं ये। और जो जिस कौम की नकल करेगा उसके साथ मामला होगा, देख लो किताबों में लिखा हुआ है, ये रस्में कहां से आ गई। अब ये बात एक हो गई। दूसरा ये आयत अल्लाह ताला मौका देते हैं तो पढ़ता हूं, आशरी उन्ना बिल मारूफ। अल्लाह ताला सिफारिश फरमा रहे हैं क्या? बीवियों से भलाई से पेश आऊं। अगर कोई आईजी डीआईजी, मैं मिनिस्टर की बात नहीं कर रहा, आईजी डीआईजी को भी छोड़ो, एसएचओ गली का बुला करके और पायान मेरी बेटी है ख्याल रखना, यस सर। बादशाहों को बादशाह की भीख देने वाले अल्लाह सिफारिश फरमा रहे हैं बीवियों की कि भलाई से पेश आओ। क्या मतलब? कि अगर अपनी एक लाख अल्लाह से माफ करानी है, बीवी की एक लाख माफ करो। और बुखारी शरीफ की हदीस पाक, अल मर्रतु कज़िल इन अकम तहा कसर तहा इन इस्तमता तबिया इस्तमता तबिया वफिया हिवच। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुखारी शरीफ की हदीस पाक फरमा रहे हैं कि बीवी औरतें मिसल टेढ़ी पसली के हैं, सीधा करोगे टूट जाएंगी, और इससे फायदा उठाना चाहोगे फायदा उठा लोगे और ये टेढ़ी ही रहेगी। हम कहते हैं हमें तुम्हें सीधा करना है। सीधा करने से पहले जिसको शौक हो बीवी को सीधा करना है, सबसे पहले हॉस्पिटल जाए, भाईजान डॉक्टर साहब सर्जन साहब मेरी पसलियां सीधी कर दें, अरे मर जाएगा। नहीं नहीं, हमने वादा किया हम बीवी को सीधा करेंगे, वो टेढ़ी पसली है ना, हम पहले हमारी पसलियां सीधी हों। अब बताओ जो अल्लाह की न माने सिफारिश, महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफारिशें, अकमलुल मुमिनीना ईमानन अहसनहुम खुलुका व खियारकुम खियारकुम लिनिसाइहिम। कामिल ईमान उसका है जिसके अखलाक अच्छे हैं। लो भाई, बाकी बचा क्या? कामिल ईमान उसका है। आप जहां भी देखोगे ना कुरान पाक में, इन औलियाउहु इल्लल मुत्तकून, हमारा कोई वली कोई दोस्त नहीं सिवाय वो जो तकवा से रहते हैं। बता चुका तकवा नाम है कफ्फुन नफ्सी अनिल हवा, गुनाह के ख्याल आते हैं अमल न करे। तो ये है अल्लाह का दोस्त। पूरे कुरान पाक हदीस पाक में वो कहीं नहीं मिलेगा कि बड़बड़ बड़बड़ दीन के मामले में करने वाला, बयान करने वाला, सफेद दाढ़ी वाला, हज पर हज उमरे पर उमरा नफली करने वाला, ज्यादा तलावत करने वाला, ताज्जुद पढ़ने वाला कहीं नहीं मिलेगा आपको। हमारा कोई वली नहीं सिवाय वो जो गुनाह नहीं करते। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि कामिल ईमान उसका है जिसके अखलाक अच्छे हैं। वह खियारकुम खियारकुम लिनिसाइहिम, और जो खैर और अच्छा ही है वो है जो अपने बीवियों से उसने सुलूक से पेश आते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं तवद्दुदु इलन्नास निस्फुल अक्ल, बाप तफाउल से फरमा रहे हैं ये दिल न चाहे, बगैर दिल चाहे, बतकल्लुफ किसी इंसान से मोहब्बत से बात करना आधी अकल है। आधी अकल तो यही मिल गई। तो बाबा इंसान नहीं है, अम्मा इंसान नहीं है, बीवी इंसान नहीं है, इनके साथ हम लड़ाइयां करें, उनकी बद्दुआएं लें, और दूसरी जगह जहां हमारी जॉब है सीओ की बूट पॉलिश करें,
पुलिस वाला रोक दे, सर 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 मैंने कहा सर आप सिग्नल तोड़ा है, सर आप सर अरे चुप बस सिग्नल तोड़ा, सर कहां तोड़ा है, तो वहां पर कैसे गुस्सा चिलाक है, हमेशा अपने कमजोर पर आता है। आप देख लो, आप इस बात को जहन में रख लें, गुस्सा चिलाक है, अपने से कमजोर पर आता है। एक और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिफारिश फरमा रहे हैं, यगलिबना करीमन व यगलिबुन्ना लगीमन, करीम शौहरों पर बीवियां गालिब आ जाती हैं और कमीने बेगैरत बेहया थर्ड क्लास किस्म के लोग ये बकवास करके गालियां देकर मारकर और मां बाप के घर न बेचकर तलाक की धमकियां देकर बीवियों पर गालिब आ जाते हैं। हजरत वाला फरमाते थे कि हया हया के नारे मारने वालों सुनो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमा रहे हैं, फैसला फअहिब्बु अन अकूना करीमन मगलूबन, मैं इसको महबूब रखता हूं कि करीम रहूं और अजवाज मुत्तहरात मुझ पर हावी हो जाए, वला उहिब्बु अन अकूना लईमन गालिबन, मैं इसको पसंद नहीं करता कि अपने अखलाक खराब करके अजवाज मुत्तहरात पर हावी हो जाऊं। आज हम नऊज़ुबिल्लाह आगे बढ़ गए और जो मुंह में आया करें, थप्पड़ें दें, गालियां मारे, जो करना है करते रहें। जरा सोचें तो सही कि अल्लाह की सिफारिश है, कितने नौजवान आते हैं, औरतों तो यहां नहीं सकती, नौजवान आते हैं नफसियाती मरीज हो गए, क्या हुआ भैया, बेटा खैरियत, मां बाप की लड़ाई, अब्बा का अम्मा को मारना, उसे रुलाना, अम्मा की चीखें, आंखों में आंसू, दूसरी लड़कियों के पीछे सफेद दाढ़ियों के बाद भी गैरत का जनाजा निकाल के दूसरी औरतों की चमचागिरियां करेंगे, पैर चाटेंगे, उन पर खर्चा भी करेंगे, और जिसकी अल्लाह ने सिफारिश की वहां तो नबी ने बद्दुआ फरमाई है, और अल्लाह ताला ने फरमाया है कुल लिलमुमिनीन यगुज्जु मिन अबसारिहिम व यहफुजु फुरूजहुम, आप नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ईमान वाले मर्दों से फरमा दें कि अपनी बाज नजरें नीची रखें, ना महरम से, भाभी से, साली से, मुमानी से, चची से, मामूजात, खालाजात, तायाजात और रोड की जितनी हो या यूट्यूब की हो, फेसबुक की हो, अपने आंखों की हिफाजत करें और शर्मगाह की हिफाजत करें। जवान जवान बेटियां घर बैठी हुई हैं और लड़कियों के साथ मस्तियां हो रही हैं नऊज़ुबिल्लाह, और उनको फंसाना, खर्चा करना, पहले एक अल्लाह की एक बात तो मान लें, सिफारिश अल्लाह फरमा रहे हैं, अल्लाह की सिफारिश, बादशाहों को बादशाह की भीख देने वाले की सिफारिश और रद्द करते हुए खोपड़ी सही है नहीं है, और वजह भी पहले उसकी बता दूं। हजरत वाला किया साउथ अफ्रीका और जम्बिया मोज़ाम्बिक बोट्सवाना का दीनी सफर है, दीनी सफर हजरत के होते थे, फरमाया कि अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि नजर की हिफाजत करो और शर्मगाह की हिफाजत करो, अगर नजर की हिफाजत करो और बाहर वाली नामहरम औरतों को न देखो तो अपनी कम हसीन बीवी भी अच्छी मालूम होगी, दूसरी औरतों को देखने से नाशुक्री पैदा होती है कि हाय ये ज्यादा हसीन है, मेरी बीवी कम हसीन है, मेरी अम्मा पौने 12 नंबर का चश्मा लगाकर गई थी, पता नहीं कौन सा पसंद करके आ गई रिश्ता। अमन जमला और इसरार के एक राज ये भी है कि अल्लाह ताला नजर की हिफाजत इसीलिए फर्ज की है कि न दूसरी को देखेंगे न ललचाएंगे, और ले देकर अपनी बीवी उन्हें हसीन मालूम होगी। वजह भी सुन लें, टीवी हो, रोड हो, दफ्तर हो, ना महरम को देखा, ठीक। अपनी उम्र क्या है जी, यही 55 बरस, अभी मुन्ना है, देख रहा है 18 बरस वाली को, नए नए डिजाइन और नए नए कारतूस के साथ लेस, हमें अल्लाह के नजरों में जलील कराने वाली, अब बीवी कैसे अच्छी लगेगी, वो तो तौन निकली हुई है, पहले तो शादी के वक्त कह रहे थे, शादी के दूसरे दिन सनम सुनते हैं तेरी भी कमर है, किधर है, कहां है, किस तरफ है, हवा में लटकी हुई है, 3 बच्चों के बाद कोको कोला, 5 बच्चों के बाद 20 लीटर का कैन, देख रहा है 18 साल वाली को कहां से पसंद आएगी, और बेगम साहिबा पर अल्लाह अगर रहम न फरमाए वो देख रही है नाम मेरे मर्दों को, शौहर की तौंद निकली हुई है, आज दफ्तर से आए पसीने में है, और ये और देख रही है लड़कों को, उनके एक्शन को देख रही है, शौहर पसंद कहां से आएगा। आप दारुल उलूम चले गए, किसी भी दारुल उलूम में, दारुल इफ्ता में, आप हमारे जैसे अल्लाह वालों के गुलामों के पास भी आए, और जो अल्लाह माफ फरमाए कोर्ट फैमिली कोर्ट से वहां जाए, और मियां बीवी के झगड़े आपको बताऊं इंशाल्लाह फौरन मान लेंगे, 95% आई कांटेक्ट की वजह से झगड़े हैं, बोलेगा तो नहीं बीवी को कि तू कम मशीन है, 5 बच्चों की मां घर से निकाल लिया रात को 12 बजे सर्दी की रात में, किस बात पर का तेरी मेरी अंडरस्टैंडिंग नहीं थी, बीवी रोने लगी, सरताज 5 बच्चे हो गए अभी अंडरस्टैंडिंग नहीं थी, आप पहले ही मना कर देते, ज्यादा बात मत कर, निकल यहां से, वो किसी लड़की से दोस्ती इस उम्र में लगाकर बैठा हुआ है। सुनना जरा बात, मुझे जब हजरत वाले ने ये बात बताई, अल्लाह वाले के सामने बोलना तो बेहद भी है, मैंने अपने दोस्तों में कहा, मैंने कहा
अंडरस्टैंडिंग नहीं हो तो 5 बच्चे निकले, अगर अंडरस्टैंडिंग होती तो दर्जन से कम तो होते ही नहीं। उस वक्त समझ में नहीं, क्योंकि वो दूसरों को देख रहा है। बीवी को घर से निकाल दिया, अब्बा के घर पहुंची सर्दी में पैदल। अब्बा ने दरवाजा खोला, देखा आंखों से आंसू निकल आए। आह न जाएगी मेरी राय गां, ओरिजिनल सीट पे बैठे हैं नहीं, हाँ सही। आह न जाएगी मेरी राय गां, तुझसे है फरियाद है रब्बे जहां, आसमान से आह आके खोपड़ी पर लगी आके। तीसरे दिन पैरालिसिस हो गया नवाब साहब को, जिसकी अंडरस्टैंडिंग नहीं थी। पेशाब पखाना करने लगा। जिस लड़की से दोस्ती रखी थी, 1.5-2 लाख खर्चा किए थे, उसने लात मारी। कहां मारी? मस्जिद के बाद पूछ लीजिएगा, वहां लात मारी। खास इस जगह पर एक लात मारी, जब दबा हो जा, बदबू आ रही है, दस्त लगे हुए हैं। बीवी को पता चला, बगैर इजाजत के घर आ गई, आगे पैर पकड़ लिए कि सरदार जो गलती हो गई वो माफ कर दें, अपनी खिदमत से महरूम न करें। बस रोजाना रोते रहते थे कि अब पता चला बीवी क्या है। और ये जहां अल्लाह के नबी की बद्दुआ लगे, जहां अल्लाह की किताब में आंखों का जानी लिखा जाए, ये क्या मिलेगा? पैसों से मोहब्बत है। एक आदमी ने 75 बरस का शादी दफ्तर में ईमेल किया कि कोई रिश्ता मिश्ता लगवाओ नहीं। वो था चक्करवास, उसने जवाब दिया कि इस उम्र में बेटा रिश्ते नहीं आते, फरिश्ते आते हैं। उसको बड़ा गुस्सा आया, पाकर आया कि आपको तमीज नहीं है, आपको फर्ज है कोई रिश्ता लगाओ, चलो कोई बेवाई से करा दो। कहा तुम शादी करो, बेवा तो खुद ही हो जाएगी। है एक का हक अदा नहीं होता। और हकीम साहब से कह रहे हैं कि प्लीज जरा अकेले में बात सुन लेंगे, जरा कोई माजी ने लशपश होगा, और चले दूसरी के लिए। अरे क्या मेरे दोस्तों और साथियों, उसके शरायत हैं। ये जिंदगी के आयाम जो बाकी बचे हैं, उस प्यारे रब पर फिदा करके तो हम देखें कि वो लैलाओं को छोड़ो, खाल के लैला मौला को दिल में बसाएं, देखिए अल्लाह क्या देता है। डिजाइनों को गोली मारे, डिजाइनर सोचे कैसा प्यारा रब है हमारा, उसको नाराज करके लानती काम में पड़े हुए हैं। भाई तुझे कैसे मालूम हुआ कि ये लड़की हसीन है जो रिश्ता तू भेज रहा है? तूने आंखों का जिना किया ना, तूने क्या देखा? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, लोग रिश्ते में कबीले को देखते हैं, खानदान को देखते हैं, चेहरे को देखते हैं, माल पानी को देखते हैं। मफहूम अर्ज कर रहा हूं, फरमाया तुम नेकी को देखो। जिसको इस तरह हमारे हजरत समझाते थे कि आने वाली बीवी मत तलाश करना, बीवी मत तलाश करना, आने वाले बच्चों की अम्मा तलाश करना। अम्मा अगर राबिया बसरिया तो उसके गोद में इंशाल्लाह जुनेद बगदादी पैदा होंगे, दूसरी राबिया बसरिया पैदा होगी। और खुद ही अम्मा जो है वो बच्चा दूध पी रहा है और फिल्में देख रही है, गाने सुन रही है। भाई ने कहा अम्मा ये आप क्या कर रही हैं? बहन बच्चा गोद में है, फिल्में देख रही हो, गाने चुपो, बड़ा मौलवी बनता है। बच्चे को क्या मालूम डायलॉग और गाने क्या है? अगर बच्चे को मालूम नहीं है, ठीक, अगर मालूम नहीं है तो पैदा होते ही कान में अजान दूसरे कान में तकबीर क्यों दिलाई? बच्चे को तो मालूम ही नहीं है ना कुछ भी। फिर पहला नाम उसके रग रग में आए, अल्लाह बड़ा है, अल्लाह बड़ा है। और ये असर नहीं हो रहा, एयर कंडीशन का असर हो रहा है, पंखे का असर हो रहा है, पैसे नहीं है तो खिड़की खोली, हवा का असर हो रहा है, अल्लाह के कलाम का असर हो रहा है, टीवी का असर नऊज़ुबिल्लाह नहीं हो रहा। इसलिए हमारे हालात क्या है, कोई दिन ऐसा नहीं जाता जिसमें आकर लोग रोते ना हो कि बेटा नाफरमान हो गया है, आंखें दिखाने लगा है, हाथ उठाने लगा है। हमारी गलतियां हैं ना, हमने इनपुट क्या कर रहे हैं, गुनाह, नाफरमानी, YouTube, Facebook, वैलेंटाइन डे, न्यू ईयर डे, पता नहीं क्या क्या इनपुट कर रहे हैं, तो आउटपुट भी वही निकलेगा ना भाई। तो हज़रत फरमाते हैं कि ये दूसरे की बीवी को न देखेंगे न ललचाएंगे, और ले दे के अपनी ही बीवी हसीन मालूम होगी। लिहाजा अपनी बीवियों की नाकदरी मत करो, अल्लाह की बंदी समझकर उनको प्यार मोहब्बत से रखो। ये थोड़ा सा वक्त है, जिंदगी का गुजर जाएगा। उनसे हुस्ने सुलूक का अल्लाह ने हुक्म दिया है, अगर हम उन पर ज्यादती करेंगे तो अल्लाह ताला इंतकाम लेगा। चंद रोज सबर कर लो, जन्नत में यही बीवियां हूरों से ज्यादा हसीन बना दी जाएंगी। हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से हमारी माँ हज़रत उम्मे सलमा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने पूछा, ऐसी क्या हो जाए कि हूरों से हसीन हो जाएंगी? तो आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हूरों ने नमाजें नहीं पढ़ी, रोजे नहीं रखे, इबादत नहीं की, शोहरों की खिदमत नहीं की, और दुनिया की औरतों ने यह सब इबादतें की, तो अल्लाह ताला उन पर अपनी इबादत का नूर डाल देगा। इस वजह से हूरों से ज्यादा ये बीवियां खूबसूरत हो जाएंगी। अब वक्त क्योंकि निकाह का नजदीक है, तो अल्लाह ताला ने सिफारिश फरमाई, हुजूर सल्लल्लाहु तआला ने सिफारिशें फरमाई। और ये गुस्सा चलाक है, हमेशा से अपने कमजोर पर आता है। एक आदमी घर के अंदर दाखिल हुआ लात मारता हुआ, बीवी घबरा गई, पता है डरकोला आ गया। सरदार सरदार चुप, सरदार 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 आज मैं था दिमाग घूम गया, आज मैं तेरा कचूंबर बनाऊंगा। इतना बड़ा ग्राइंडर कहां से आया जिसने बीवी को डाल के कचूंबर बनाएगा? भाई
अगर कचूमर बना लिया तो खाएगा कैसे, जायज है। चटनी बना दूंगा, जायज है चटनी बनाना। सरताज अल्लाह ने हमारी सिफारिश की है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है हटाओ सिफारिश वगैरह, डंडा भी साथ लाया हूं, तेरी खोपड़ी फाड़ कर रंग का डब्बा खोल दूंगा, रंग का डब्बा खोल दूंगा। वो मिन्नतें कर रहे, ये बदमाशी दिखा रहा है, टन टन समझ रहे हैं, घर की घंटी बजी। अजद वाला फरमाते हैं कि वो एक सुराख होता है ना घर के दरवाजे में, तो उसने सुराख से बाहर वालों को देखा, फिर नबी पीछे हट गया, दरवाजा नहीं खोला। क्यों? बाहर चार अदद साले खड़े थे। अजब फरमाते हैं साला मत कहा करो, आजकल गाली में इस्तेमाल होता है, पकड़ो साले को, मारो मेरी तरफ से दो जूते, खुद नहीं मारेंगे, मारो मेरी तरफ से दो जूते। देखो बीवी का भाई है, बच्चों का मामू है, चार अदद साले खड़े थे, एक जनाब मूछों को ऐसे ताव दे रहा था, थानेदार साहब, मुझे जायज नहीं है, मूछों का हुक्म यह है कि पूरा साफ करना। साहबा रिजवान अली मजमून की ये जिल्द नजर आती थी ये। अगर इतनी हिम्मत नहीं है तो कम से कम किनारा खुला रहे, अगर ये होंठों का आखिरी किनारा छुप गया बड़ी मूछ हो गई। हुजूर सल्लल्लाहु तआला से फरमाते मेरी शफात से महरूम रहेगा, और उसे कौसर पर नहीं आने दूंगा, मुनकर नकीर गजबनाक हालत में हिसाब किताब लेंगे, कब्र में दर्दनाक अजाब होगा। अपना पसंद जो हमने कर लिया ना बयान वालों ने, वो हमारा दीन है नऊज़ुबिल्लाह। और जहां दिल को गम हो रहा है, नहीं साहब ऐसा तो है ही नहीं, क्यों ऐसा नहीं है, नऊज़ुबिल्लाह वही का दरवाजा तो बंद हो गया, अब कौन सी वही आई है जो ऐसा नहीं होगा, कुरान पाक का तर्जुमा खुद निकालोगे क्या? रईसुल मुफस्सिरीन हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हुमा की क्या तफसीर है। बहरहाल तो उसने दरवाजा नहीं खोला, एक तो मूछों को ताव दे रहा था थानेदार साहब, एक आईजी डीआईजी और एक ब्लैक बेल्ट मास्टर फू फू कर रहा था, दरवाजा नहीं खोला। बीवी के ठुड्डी पर हाथ रखकर कहा मेरी जान मैं तुझ पर कुर्बान, मैं तेरे को पराठा खिलाएगा, अंडा खिलाएगा, मिरिंडा पिलाएगा, डंडा नहीं मारेगा, वो तुम्हारे जो बाहर भाई खड़े हैं ना, बाकी तीन का तो मसला नहीं है, आईजी डीआईजी और फूफू का, वो जो थानेदार है ना, वहां एक डंडा तेल में डूबा हुआ होता है, उसमें लिखा होता है आजा मोरे बालमा तेरा इंतजार है। अब कहां गया गुस्सा, गुस्सा चिलाक है, अब्बा पर क्यों नहीं आता? ठीक अब्बा माल पानी देता है, अब्बा रिटायर्ड हो जाए और खुदा न खास्ता बेवकूफी करके सारी जायदाद जिंदगी में तकसीम कर ले, फिर देखो क्या होता है। अब बुजुर्ग मना फरमाते हैं अपना हिस्सा अपने पास रखो इंटैक्ट, एक साहब ने उठा के सब तकसीम कर दी जायदाद, और बहुएं और बेटे फिदा होते थे, कोई पूछने के लिए तैयार नहीं, कहा तो पराठे अंडे चलते थे, कहा सादा पानी भी नहीं पूछ रहा। तीन दिन के अंदर 2 किलो वजन गिर गया, और आलिम के पास अल्लाह वाले के पास गया कि हुजूर आपने तो मना किया था कि भाई बीवी और बच्चे और बहनों बेटियों को भी महरूम न करना, मैंने तो जोश में आके सारी जायदाद तकसीम कर दी, न बेटे पूछते हैं न बहू पूछती है, कान इथेला इथेला कुछ बता दिया ऐसे। शाम को अब्बा घर में दाखिल हुए, रुमाल बड़े से रुमाल में कोई चीज लिपटी हुई ऐसे बगल में रखकर, किसी ने ध्यान नहीं दिया। इसके बाद चाय पानी तो कुछ मिलता ही नहीं था, तो बिस्तर पर लेटा तो तकिए को वो जो तकिए के साथ वो चादर में जो चीज लिपटी हुई थी रोक के सोया। एक बहू ने देख के कर बहन कोई गड़बड़ है, कहिया ये अब्बा ने तकिए के नीचे रखा। बैतुल खला गया तो वो साथ ले गया, बैतुल खला मस्जिद जा रहा है वो साथ ले गया जनाब। अब तो रात को गोल मेज कॉन्फ्रेंस भी भाइयों और भाभियों की, का लगता है सोने की ईंट बड़े मियां के पास रखी है, अब का आपको खिदमत करनी पड़ेगी दोबारा, का पहले पता तो करो। तो आए सुबह अब्बा के पास, अब्बा ये इसके अंदर क्या है, बैतुल खला मस्जिद सोते हुए, क्या बेटा सारी जिंदगी की जमा पूंजी बस अब यही है, का सोना है। बहू आई का अब्बा जी वो अंडे का हलवा बना लो, कहा बेटी इसी का तो इंतजार है, है? रात को अब बेटा आ रहे अब्बा पिज्जा खाएंगे कंटकी खाएंगे टिक्के का तीनों खाऊंगा, क्या अब्बा हाजिर है तीनों लाते। और जनाब 15-20 दिन महीना गुजर गया, बड़े मियां का वजन भी 4 किलो बढ़ गया, अब्बा इसमें है क्या, क्या बेटा सारी जिंदगी का राज इसी में है, मेरी अब जमा पूंजी बस यही है। अब्बा अभी तकसीम कर देगा बेटा, जो हो चुका है, जमा पूंजी यही है। इंतकाल हुआ 6 महीने के बाद, सबसे पहले छापा मारा उस पर, अंदर ईंट रखी हुई थी मिट्टी की सोने की नहीं। तो बस आखिरी बात बताते हैं, फिर निकाह पढ़ लेते हैं। एक तो बात मैं भूल न जाऊं, जुम्मे के दिन मगरिब से पहले हर दुआ कबूल होती है, इसकी आदत बना लेनी चाहिए, जबरदस्ती नहीं इज्तिमाई नहीं, बस घर की बहू बेटियों को बता दिया, खुद 10-15 मिनट मस्जिद में पहले आ गए, अल्हम्दुलिल्लाह निकाह भी है और ये बरकत की साहते हैं तो दुआ भी कबूल होती है। बुखारी शरीफ की अहादीस मुबारक है ख्वाब के बारे में, लेकिन शरई मसला है कि ख्वाब हुज्जत नहीं होते। बुखारी शरीफ की हदीस पाक है कि खुशखबरी होती है,
بیان خواب دیکھنے والے کی یا کوئی کسی کے لیے دیکھے. تو ایک اللہ کا بندہ تھا, مزدور تھا, آج سے 90 سال پہلے, پیسے جمع کیے 6 مہینے اور مرغی لے کر بیوی کو دیا کہ اچھا پکانا, میں 6 مہینے کے بعد مرغی کھاؤں گا, رات کو دوپہر کا کھانا بھی گول, دوپہر کا کھانا گول, عشاء پڑھ کے آیا حالت خراب, جلدی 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 سے گرم گرم سالن اور گرم گرم روٹی. لقمہ جیسے ہی کھایا آنکھوں میں آنسو آ گئے, نمک غلطی سے بیوی کے نمک ڈبل پڑ گیا تھا. اترا نیچے, ڈنڈا اٹھایا, کمزور ہے نا, ساری وہاں پر بدماشی چلتی ہے ہماری, اللہ معاف فرمائے, اور پورا گھر تباہ ہو جاتا ہے بےچارہ, ماں باپ کی لڑائی, یہ چیخیں, عورتوں کے احادیث مبارک کا الگ ہے, وہ بھی موقع نہیں تو بھی دیر ہو جائے گی. تو اٹھا کر ڈنڈا مارنے کے لیے اٹھا, اچانک دل میں خیال آیا جمعے کے دن میں نے جمعے کے بیان میں اللہ کی سفارش سنی تھی, بیٹھ گیا, آسمان کی طرف دیکھا کہ یا اللہ یہ صرف میری بیوی نہیں ہے, کسی کے ماں باپ کے جگر کا ٹکڑا بھی ہے, آپ کی بندی بھی ہے, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اور آپ نے سفارش بھی کی ہے, اور اے اللہ میری بیٹی ہوتی تو میں کیا پسند کرتا, اے اللہ حضرت آدم علیہ السلام کی بیٹی بھی ہے, اے اللہ میں آپ کی سفارش پہ لبیک کہتا ہوں, معاف کرتا ہوں, کچھ میرے پر نظر ڈال دیجیے گا رحمت کی. چھوٹا موٹا کھایا, بیوی کی تعریف بھی کرنا چاہیے لباس کی, چہرے کی, کھانے پینے کی, اور ایک ہدیہ ہر مہینے بیوی کو وہ دینا ہے اپنی جیب پاکٹ کے حساب سے, جس کا حساب کتاب نہیں لینا ہے. جناب اس کا انتقال ہو گیا, کسی اللہ کے پیارے ولی نے خواب میں دیکھا, اسے مزدور سے پوچھا کیا ہوا, کہا دوزخ کی طرف جا رہا تھا, ایک آواز آئی غیبی کہ تُو نے میرے بندی کا نمک معاف کر کے سودا کیا تھا, ہم نے وہ سودا تیرا قبول کیا تھا, جا نمک کے معافی کے بدلے جنت میں چلا جا. لاؤ بھائی نکاح والے حضرات کو جگہ دے کے تھوڑا پیچھے ہٹ جائیں. دلہا کا نام سید احتشام الحق, ولد سید ظفر الحق صاحب, اور دلہن کا نام ہے رمیسا عارف, رمیسا عارف بنت عارف علی خان صاحب, اور وکیل ہیں جناب بشیر احمد صاحب, ہاتھ اوپر کر دیں بس, ٹھیک ہے ٹھیک ہے ماشاء اللہ, اور اس کے گواہ ہیں جناب اصغر علی خان صاحب, اور دوسرے گواہ ہیں جناب اظہر علی خان صاحب, اظہر ٹھیک ہے, اور دلہا کے گواہ ہیں جناب میر عثمان علی صاحب, ہاتھ اوپر ٹھیک ہے جزاک اللہ, اور جناب سید ضیاء الحق صاحب ٹھیک, اور مہر کی رقم ہے 30,000 روپے نقد, صحیح لائی. الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا, من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلله فلا هادی له, ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله, اما بعد, فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم, يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون, وقال تعالى يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا, وقال تعالى يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما, وقال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي, وفي روايه ف
فمن رغب عن سنتي فليس مني وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن عظم النكاح بركة أيسر ومؤونة أو كما قال عليه الصلاة والسلام. جناب سید احتشام الحق والجناب سید ظفر الحق صاحب, میں نے آپ کا نکاح رمیسہ عارف بنت جناب عارف علی خان کے ساتھ 30,000 مہر کی رقم نقد, اور دلہا کے وکیل ہیں جناب بشیر احمد صاحب, اور گواہ ہیں جناب اصغر علی صاحب اور جناب اظہر علی خان صاحب. جناب سید احتشام الحق والجناب سید ظفر الحق صاحب, میں نے آپ کا نکاح رمیسہ عارف بنت عارف علی خان سے اس تفصیل کے ساتھ کیا, آپ نے قبول کیا؟ جی قبول. ماشاء اللہ. درود شریف پڑھ لیجئے, دعا کر لیجئے. اللہم صلی اللہ. یہ جو ابھی قرآن پاک کی آیت پڑھی اس میں ایک آیت آئی تھی تساءلون بہ والارحام, دنیا کی عربی زبان کی جو بڑی تفسیر رول مانی علامہ آلوسی رحمۃ اللہ علیہ مفتی بغداد فرماتے ہیں کہ دوستو ارحام کا مطلب کیا ہے؟ جواب لکھا ہے کہ ارحام کا مطلب ہے الاقرباء من جہۃ النساء والاقرباء من جہۃ النسب, کہ دلہا صاحب جو آپ کے ماں باپ ہیں وہ ماں باپ ہیں, نکاح کے بعد آپ کے ساس سسر آپ کے ماں باپ ہو گئے. وہ تو ماں باپ ہیں, وہ تو ہیں ہی, لیکن ان کے بھی حقوق یہی ہے کہ ذرا ذرا سی بات میں لڑنا, منہ پھیر لینا کہ میں لڑکے کو لڑکا ہوں یا ہم لڑکے والے ہیں, یہ اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے. یہ بات ہے, درود شریف پڑھ لیجئے. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا وعلی آلہ وصحابہ وبارک وسلم. یا اللہ تعالیٰ مجھے ہم سب کو معاف فرما دے, ہماری صورت اور سیرت کو اپنے پیار کے قابل بنا دے, عقل سلیم قلب سلیم فہم سلیم عطا فرما. اے دونوں جہان کے مالک, دونوں جہانوں کی خوشیاں عطا فرما. اے اللہ, آپ نے قرآن پاک میں فرمایا ضرور ظاہر الاثم و باطنہ, ظاہری گناہ بھی چھوڑ دو باطنی گناہ بھی چھوڑ دو. ظاہر کا بہت بڑا گناہ یہ ہے کہ داڑھی کو منڈایا جائے, ایک مٹھی سے کم کیا جائے. اے اللہ, ایک مٹھی داڑھی سامنے سے رکھنا, دائیں سے رکھنا, بائیں سے رکھنا, اور داڑھی کا بچہ رکھنا چاروں آئمہ کے نزدیک واجب ہے. چاول برابر کم کرنا, داڑھی منڈانا حرام ہے. یا اللہ, ہمیں اپنی رحمت سے جن کی داڑھی نہیں داڑھی رکھنے کی توفیق عطا فرما, اور ہم میں سے جس کی داڑھی ہے استقامت نصیب فرما. یا اللہ, اس نکاح کو اپنے ایک اولاد کا ذریعہ بنا. اور یا اللہ, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک پڑھی اور سنی کہ جو نکاح سادگی کے ساتھ ہو برکت والا ہوتا ہے. اے اللہ, یہ نکاح سادگی کے ساتھ مسجد کے اندر ہوا, پیارے نبی صلی اللہ تعالی وسلم کے فرمان علی شان کی لاج رکھتے ہوئے اس نکاح میں خوب برکتیں عطا فرما اور نیک اولاد کا ذریعہ بنا. اے پیارے رب, دونوں خاندانوں کو ایک دوسرے پر فدا ہونے کی توفیق عطا فرما, خوب محبت بڑھائیے. جس طرح یہ نکاح سنت کے مطابق سادگی سے ہوا, اسی طرح مجھے اور ہم سب کو جو موجود ہے موجود نہیں, ہم تمام مسلمانوں کو ہر کام یا اللہ شریعت اور سنت کے مطابق کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ, جمعے کا دن ہے, مغرب سے پہلے دعا قبول ہوتی ہے. مجھ سمیت جتنے دوست موجود ہیں موجود نہیں, تمام دنیا کے مسلمان, ہم سب, ہماری اولاد, گھر والے, قیامت تک کی ضروریات, ہمارے پڑوسی, نماز ساتھی, رشتہ دار, ہم سب کے جملہ مقاصد حسنہ پورے فرما, ہر خوشی دکھا, ہر غم سے بچا. اے اللہ, اپنا تعلق خاص نصیب فرما اور ہم سب کے جملہ مقاصد حسنہ پورے فرما. صلی اللہ علیہ وسلم. ہماری طرف سے دینی کتابیں بھی حضرت والا کی مفتدیاں ملیں گی انشاءاللہ تعالی. اللہ تعالی خوب برکتیں عطا فرمائے.